बारिश के मौसम में दोस्तों अगर बाल काफी ज्यादा झड़ रहे हैं तो इसका एक कारण हो सकता है रूसी डैंड्रफ। इससे बचने के लिए आप 2 खुराक बेसिलिनम नाम की दवा 200 पोटेंसी में सुबह सुबह आज और कल ले ले और उसके बाद से डलकमारा 30 सुबह दोपहर शाम लेना शुरू कर दे। अगर आप लगाना चाहते हैं तो आर्मोरेसिया सटाइवा नाम का मदर टिंचर रात में सोते समय चंपी करना शुरू कर दें अल्टरनेट डे पर। आप देखेंगे 15 ही दिन में आपकी काफी ज्यादा समस्या ठीक हो जाएगी। इस तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं या स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर परामर्श ले सकते हैं। समस्या ठीक हो जाएगी। इस तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं या स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर परामर्श ले सकते हैं।